ईगल के ऐसे अटैक जो पलक झपकते ही किसी को भी मौत की नींद सुला सकते हैं। ये है दुनिया का सबसे खतरनाक ईगल जो करीब 1 मीटर लंबा और इसकी स्पीड 320 किलोमीटर पर हॉर होती है, जो अपने शिकारी का पलक झपकते ही गर्दन उड़ा देती है। लेकिन आप ईगल के इस अटैक को देखोगे तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। यहाँ पर ये मलाड डक अपनी धुन में मगन जमीन पर बैठा था, तभी ईगल इसके ऊपर इतनी जोर से हमला करता है कि पहली बार देखने पर तो कुछ समझ ही नहीं आता। लेकिन जब इस वीडियो को स्लो मोशन में देखोगे तो यहाँ पर ये ईगल इतनी तेज स्पीड से आता है कि पलक झपकते ही मलाड डक की गर्दन उड़ा देता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि हमले के वक्त ईगल की स्पीड 320 किलोमीटर पर हॉर थी।